आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल न्यूरोथेरेपी विद जवेद में। आशा करते हैं आप सब भी अच्छे होंगे। आज हम आपको अपने एक न्यू पेशेंट से मिलाएंगे और पहले वो आपको अपना नाम बताएंगे और अपनी उम्र बताएंगे। उसके बाद उनको किस चीज की समस्या थी थोड़ा सा उसके बारे में बताएंगे। तो थोड़ा सा ऑडियंस को बताइएगा अपना नाम और आपको क्या दिक्कत थी उसके बारे में बताएंगे थोड़ा सा। मेरा नाम राशिद अली है। मेरा दर्द यहाँ से कुल्ले से लगा के पूरा पैर तक था। ओके। तो अब बिल्कुल खत्म हो चुका है। 15 दिन के अंदर अंदर इन्होंने बिना दवाई के मेरा दर्द खत्म कर दिया। ठीक है। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस छोड़ेंगे, इजी। रोड पाएंगे और एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रोड पाएंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बैठो। थोड़ा सा लो, छोड़ेंगे कभी, इधर तो जैसे राशिद जी ने बताया कि इनके कूलों से लेके नीचे तक का दर्द आता था। तो ये जो प्रॉब्लम था इनको साइटिक नर्व का पेन था, जो कि लुम्बर लॉर्डोसिस का अगर प्रॉब्लम आता है या माइल्ड स्ट्रेटनिंग हो जाती है जिसके वजह से आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो इनको भी साइटिक नर्व का इशू था, तो वो प्रॉब्लम था, मतलब टिंकलिंग वगैरह होती थी और नमनेस सा फील होता था। तो इस बीच में जो आपको ट्रीटमेंट हमने किया 15 डेज का, क्या इसमें हमने आपको कोई मेडिसिन वगैरह प्रोवाइड कराई? नहीं, कोई दवाई नहीं दी, जबकि मेरा पैर भी मुझसे चला भी नहीं जा रहा था, इतना दर्द था। ओके। तो अब कैसा है कि आप चलने फिरने में आपको इजी है? अब तो मैं नॉर्मल हूँ, जैसे पहले था बिल्कुल बढ़िया है, अब बिल्कुल सही हो चुका है मेरा पैर। ओके। तो जैसे आपने बताया कि आपने सिर्फ और सिर्फ आपके कमर से लेके मतलब कूल्हे से लेके नीचे तक दर्द जाता था, उसके लिए आपने हमसे ट्रीटमेंट करवाया था। तो इसके अलावा भी और किसी चीज में आपको बेनिफिट मिला? हाँ, मुझे पेट में भी दिक्कत थी मेरे जी। और वो भी नॉर्मल हो गया है। अच्छा। नॉर्मल खुश्की रहती थी मेरे पेट में, ठीक है। और वो भी सही हो गया मेरा पेट। ओके। और बॉडी के अंदर कुछ एनर्जी वगैरह कुछ बढ़ता हुआ इस तरीके से कुछ महसूस हुआ आपको? मेरा वेट बहुत ज्यादा हो रहा था, उसमें भी कम हुआ है मेरा वेट। अच्छा, रिलैक्सेशन फील हुआ है। अच्छा, एक चीज और बताई थी आपने जिससे कि आपका बीपी मोस्टली हाई रहता था, तो इस ट्रीटमेंट के बाद आपका बीपी किस तरीके से चल रहा है? जी, मेरा बीपी 170 के लगभग रहता था। आज वो लगभग 135-140 के लगभग है। वेरी गुड।
तो जिस तरीके से इस वक्त हमने आपको फूड का रेमेडी बता रखा है, फूड थेरेपी के बारे में जो बता रखा है कि फूड का लाइफस्टाइल है उसको आप मेंटेन रखेंगे, ठीक है। तो जैसे फ्रेंड्स आपने सुना, राशिद जी ने बताया है कि इनको पहला साइटिक नर्व का इशू हो गया था और इन्होंने डायरेक्टली न्यूरोथेरेपी ट्रीटमेंट के लिए हमसे कांटेक्ट किया और उसके बाद उनका ट्रीटमेंट किया गया है। आज इनका 15 सेशन था। इनका वीडियो है फर्स्ट डे का, जो वीडियो हमने रिकॉर्ड किया था, आई बटन में आप देख सकते हैं। और आज ये इनकी कंडीशन है कि करके एकदम परफेक्टली ये बता रहे हैं अपने आप को ओके हो चुके हैं। किसी भी तरह के प्रॉब्लम से अगर आप भी सफर कर रहे हैं तो आप भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं अपने ट्रीटमेंट के लिए। और कोई इस तरह की कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में भी हमसे बात कर सकते हैं, या हमारा कॉन्टेक्ट नंबर जो ये रिवील हो रहा है कॉल करके हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। यहाँ तक का आपने वीडियो को देखा है तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, इवन शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।